नमस्ते दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पे स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं हमें सभी प्रकार के सीलिंग फैन को बेरिंग फिट करते हैं ना, वो बेरिंग किस टाइप से फिट करना चाहिए और हमारी बेरिंग अच्छी फिक्स हुई या नहीं हुई, हमें किस तरीके से बेरिंग देखना चाहिए, इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। थोड़े लोग क्या करते हैं, बेरिंग इस तरीके से लगा दिए, फैन फिट कर डाले। फिट करने के बाद हमारा फैन घूम रहा नहीं है बोलते हैं, अटक रहा है, घूम रहा नहीं है बोलते हैं। इसके लिए हमें हमारी बेरिंग किस तरीके से बैठी या अच्छे से फिक्स हुई नहीं हुई, किस तरीके से देखना चाहिए, इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। पूरा वीडियो अच्छे से देखो, पसंद आए तो एक लाइक करो और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना। फ्रेंड्स देखिए, ये कस्टमर ने घर में फ़ैन खोल के बेरिंग साउंड कर रहा है बोल के फ़ैन खोल के बेरिंग लेकर जाके इसको बेरिंग लेकर आके इसमें बेरिंग रख के इसको फिक्स करके घुमा दिया। 1 मिनट घूमता है, रुक जाता है, फिर घंटा 2 घंटे डाले के बाद फिर घूमता है, फिर रुक जाता है। इसका प्रॉब्लम है हमारा बेरिंग का। देखिए, ये बेरिंग हमारी इस टाइप से बाहर आ जाती है। देखिए, ये हमें बेरिंग फिट करते हैं ना, ये बेरिंग फिट करने टाइम पे हमारे को बेरिंग अच्छा टाइट से जाना होगा। देखिए, हमें हैमर से बेरिंग को मार के हमें बेरिंग बिठाना होगा। इसको कोई भी हैमर की ज़रूरत नहीं है, जो बेरिंग को हमें हाथ से रख के इसको प्रेस कर डाले तो ये बेरिंग बैठ जा रही है। देखिए इस तरीके से, और हमारा करने पे हमारी बेरिंग बाहर आ जा रही है। इस तरीके से हमारी बेरिंग नहीं आना है, ये बेरिंग बिल्कुल जाम हो जाना है। इस तरीके से हमारी बेरिंग नहीं आना है बाहर। आपकी भी बेरिंग बाहर आ रही है तो ये वीडियो आप ज़रूर देखना होगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करना होगा और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करो। फ्रेंड्स देखिए, ये आपको भी इस तरीके की प्रॉब्लम आपके फ़ैन में आ रही है तो हमें इसको किस तरीके से रिपेयर करना चाहिए बताऊंगा। फ्रेंड्स सबसे पहले हमें इसको, इधर देखिए बॉडी है ना, ये पूरा घट जा चुकी रहती है। इसके लिए हमारे को ये बेरिंग अच्छे से पकड़ नहीं पाती है। हमें फ़ैन स्विच ऑन करने पे ये स्टक हो जाता है। इसके लिए हमें ये किस तरीके से रिपेयर करना चाहिए बतलाऊंगा फ्रेंड्स। और इसमें हमारा बीड बॉडी का है तो हमें इसको इस तरीके से इधर कच मार के बिठा सकती हैं। ये बीड बॉडी का नहीं है, एल्यूमिनियम बॉडी का है। इसको लाइट से हमें मारना होगा। फ्रेंड्स आपका भी एल्यूमिनियम बॉडी का है तो इस तरीके से ट्राई करो, और आपका बीड बॉडी का है तो इस तरीके से रॉड शार्प मेक लेके इधर कच्चा डाल के हमें बेरिंग को बिठा सकती हैं। ये एल्यूमिनियम बॉडी का है। मैं इसको थोड़ा लाइट से इस तरीके से मारूंगा, जोर से मत मारना, ये एल्यूमिनियम है टूट जाएगा। मीडियम से मारना होगा। फ्रेंड्स मारने के बाद अब धीरे से हमें बेरिंग को इसके अंदर डालना होगा। देखिए, ये अब बेरिंग बिल्कुल टाइट जा रही है। अब देखो, मैं इसको बाहर भी निकालता हूँ, ये नहीं आ रही है। देखिए, अब इसका बेरिंग हमारे को बाहर नहीं आएगा। देखिए बिल्कुल अच्छे से ये फिक्स हो चुकी है। ठीक है दोस्तों, और ऊपर की भी बेरिंग सेम पोजीशन है। अब मैं ऊपर को दिखलाया है ना, नीचे की बेरिंग दिखलाया है ना, वही सेम मेथड हमारे ऊपर बेरिंग को आता है। आप इसकी भी बेरिंग अच्छे से जाम करके बिठा सकते हैं, या आप बीड बॉडी है तो आप उसको कच मार के बिठा सकती हैं। कच मारने पे भी हमारी बेरिंग अच्छे से पकड़ नहीं पा रही है तो इसको हमें थोड़ा एक टेप रख के भी हमें प्रेस करके भी बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आज की इस छोटी सी वीडियो में मैं आपको बतलाया हूँ। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करना और चैनल सब्सक्राइब करना। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।